हेलो दोस्तों, आज की वर्कआउट ये रहेगी। आपको सिर्फ सिक्स पैक और सीना बॉडी तीनों बनाने की सबसे बेस्ट एक्सरसाइज बता रहा हूँ। ठीक है, रोजाना 20 एक्सरसाइज करनी है आपको, परफेक्ट रोजाना। सिर्फ 7 दिन के लिए गारंटी देता हूँ कि परफेक्ट आपको ऐसी बॉडी बना के दूंगा। ये देख लो। ठीक है, फर्स्ट एक्सरसाइज स्टार्ट करता हूँ। ठीक है, आपको ऐसी करनी है। रोजाना 20 सेट निकालो।